दोस्तों, ये पाकिस्तानी खूंखार शेर भारत के शेर को मीट खाने का चैलेंज करता है। भारत का शेर भी गुस्से से आग बबूला हो जाता है और चैलेंज एक्सेप्ट करता है। दोनों शेर मीट खाने का चैलेंज शुरू करते हैं। पाकिस्तानी लोग बोलते हैं कि पाकिस्तानी दमदार शेर ही जीतेगा, लेकिन भारतीय लोग बोलते हैं कि भारत का शेर ही जीतेगा। लेकिन लास्ट में दोनों शेर मीट खाकर थक जाते हैं। अब तो जीत वोटिंग से ही होगी। पाकिस्तानी शेर को जिताने वाले कमेंट करें और भारत के शेर को जिताने वाले